यमुना नदी के पास में, और यहाँ पे पक्षियों को देखने काफी सारे साइबेरियन पक्षी हैं, इनको देखने हम आए हैं। तो अभी एक मैं इनको दूंगा ये बिस्कुट, तो अभी देखते हैं। मेरा उड़ के लिया बंसी को देने दे, ले चाची बिस्कुट दो ना। उड़ के ले रहे, उड़ के ले रहे। वो देखना पानी में न जाए। पूरा बिस्कुट ही फेंक दिया इसने। बंसी भी खिला रही है। ये डॉगी भी हमारे पास आया है। उधर चल के देखे, उधर क्या देख रहे सब दादा के। चलो आ जाओ। इतने क्यूट है। तू भी चल आज किसको भी चल। अरे चाची इसको भी ले लो, आ जाओ। आराम से। पहाड़ों पे आया भैया पैर नहीं मुड़ता ना। पहाड़ जैसी फीलिंग आ रही है तो। पापा मम्मी रुकने नहीं देंगे ना। देखो ये कैसे किया। शादी बिल्कुल जूम करके इसका मुंह लो। पहले सूरज दिखा दो, सनसेट पापा उसकी भी फोटो खींच लो। पापा उसकी भी सनसेट हो रहा है। सनसेट हो रहा है बढ़िया। चलो एवरीवन, ये अनुषा, आप अनुषा के चैनल अनुषा ट्विस्ट पे अभी तो हमारे पीछे जस्ट सनसेट हो रहा है। पापा आपके फोन में सिनेमैटिक शॉट्स है ना? क्या कर रही हैं इस बात का? क्या इशारा? अच्छा, घर बहुत पास आ गए। घर नजदीक आ गया है। वाह वाह वाह। और ये तो एकदम हमारा फ्लैग बना हुआ है। अच्छा लग रहा है ये, है ना? फ्लैग। आगे वाले से चलें, इसी से आगे वाले से ले ले। चलो तो फिर बाय बाय कर दो, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, है ना?